मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग। एम गिडेक में एक बार आपका फिर से स्वागत है। और भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे एक 35 के पीसी बिल्ड के बारे में। उससे पहले बता दूं, जो हमारे चैनल पे नए भाई आए हैं उनको मैं बता दूं, हमारे चैनल पर नए नए पीसी रिलेटेड कंटेंट्स और नए नए गैजेट्स के बारे में, फ़ोन्स के बारे में, कौन सा गेमिंग में बेस्ट है, कौन सा कैमरे में बेस्ट है, सब कुछ बताते हैं। कौन सा वर्थ है, कौन सा नहीं है, सब कुछ बताते हैं हम। तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। और अब हम बात करते हैं यहाँ पे हमारे मेन टॉपिक के बारे में, जो है हमारा 35 के पीसी बिल्ड। और यहाँ पे मैं बात करूँ इस 35 के पीसी बिल्ड के बारे में, तो आपको यहाँ पे आराम से 60 FPS मिल जाएंगे। आप इसके अंदर स्ट्रीमिंग कर सकते हो और वीडियो एडिटिंग भी आप आराम से कर सकते हो। तो अब हम बात करें यहाँ पे कि यहाँ पे हमने प्रोसेसर कौन सा चूज़ किया है। तो प्रोसेसर हमने चूज़ किया है Ryzen 5 1600 AF, और 8000 रुपीज़ के अंदर ये मिल जाएगा। पर ये आपको इंडिया में नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा Ryzen 5 1600 AE, जो पहले आया था वो आप लगा सकते हो अगर आपको न्यू बाई करना है तो। और अगर आप यूज्ड मार्केट से बाई करोगे तो आपको मिल जाएगा 8000 के अंदर Ryzen 5 2600। और ये और Ryzen 5 1600 AF दोनों बराबर के ही हैं, पर वो इंडिया में नहीं आया है। तो आप एक Ryzen 5 2600 यूज मार्केट से ले सकते हो 8000 के रुपीज़ के अंदर, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। वरना आप लगा सकते हो यहाँ पे Ryzen 5 1600, आपको अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा 8222 रुपीज़ के अंदर। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड हमने चूज़ किया है MSI की तरफ से आने वाला यहाँ पे B450M M.2 मैक्स मदरबोर्ड। और यहाँ पे बात करूँ इसकी प्राइस, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 6300 रुपीज़ के आसपास। और अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे हम कौन सा GPU लगाने वाले हैं। तो GPU हमने लगाया है यहाँ पे AMD की तरफ से आने वाला RX 580 4GB वाला वेरिएंट अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा आपको। और बात करूँ इसकी प्राइस की, तो आपको यहाँ पे 11600 के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ये आपके लिए इनफ है, 1080p पे आपको गेमिंग करा देगा। और बात करूँ यहाँ पे आपको ये कितने FPS देगा, तो आपको 60 FPS आराम से निकाल के दे देगा आपको यहाँ पे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे हमने PSU कौन सी यूज़ की है। तो PSU यूज़ की हमने कोर्सर की तरफ से आने वाली VS450 वोट की। और यहाँ पे आपको इस बिल्ड के लिए इनफ है ये वाली PSU। और अब हम बात करते हैं यहाँ पे इसकी प्राइस की। तो प्राइस यहाँ पे इसकी है 2300 या 400 के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। और अब हम बात करें यहाँ पे रैम की, तो रैम हमने चूज कोर्सर वेंजन LPX की तरफ से आने वाली 3000 मेगाहर्ट्ज की 8GB की एक ही स्टिक यूज़ की है। एक आप इन फ्यूचर लगा लेना, क्योंकि बजट में ये नहीं आ रही थी। तो अब हम बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो आपको 3000 रुपीज़ के अंदर देखने को मिल जाएगी ये वाली रैम। और ये ओवरक्लॉक भी काफ़ी अच्छे से हो जाती है। तो अब हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ हमने स्टोरेज में क्या लगाया। स्टोरेज में हमने लगाया WD की तरफ से आने वाली 1 TB की हार्ड ड्राइव, जो आपको 3000 रुपीज़ के अंदर देखने को मिल जाएगी। बात करूँ SSD की, तो SSD हमने नहीं लगाई है, क्योंकि यार SSD हम लगाते हैं तो आप हमको काफ़ी ज़्यादा फिर बजट में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीजिंग हो जाती है, मतलब हमें पैसे बढ़ाने पड़ते, कोई वहाँ पे दिक्कत की बात नहीं है। क्योंकि हमने यहाँ पे प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड में ध्यान दिया है, ताकि आपको परफॉर्मेंस थोड़ी अच्छी मिल सके। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे हमने कैबिनेट कौन सा चूज़ किया है। तो कैबिनेट हमने चूज़ किया है यहाँ पे, तो कैबिनेट हमने यहाँ पे चूज़ किया है एंट ई स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला 200 TG। और ये काफ़ी कमाल का कैबिनेट है। यहाँ पे आपको RGB भी देखने को मिल जाती है। और बात करूँ इसकी प्राइस की, तो ये आपको 2640 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है। और ये एक अमेजोन बेस है, तो आप अमेजोन से ले लेना। बिटकार्ट पे थोड़ा महंगा मिल रहा था, तो ये बिटकार्ट का नहीं है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।